रावी के किनारे आबाद गांव हमेशा दरियाई जिंदगी के आदी थे, मगर इस साल बारिशों ने कियामत ठा दी। बादल कई दिन तक बरसने के बाद पहाड़ों से पानी लाए और रावी का पानी किनारों से छलकने लगा। गांव वाले पहले तो ये समझते रहे कि पानी जल्द उतर जाएगा, मगर जब कच्चे घरों की दीवारें लरजने लगे तो खौफ दिलों में उतर गया। औरतें बच्चों को गोद में उठाए ऊंची जगहों की तरफ भागें। किसान अपनी फसलें डूबते देखकर आंखों में आंसू लिए खड़े थे। कश्तियों पर लोग एक दूसरे को सहारा देते हुए महफूज मकाम पर पहुंचाए गए। अगरचे सैलाब ने खेत, मवेशी और घर सब बहा दिए, मगर गांव वाले शुक्र अदा कर रहे थे कि जानें बच गईं। रावी के किनारे आज भी वो कहानी सुनाई जाती है कि कुदरत की आफत सब कुछ ले जा सकती है, मगर हिम्मत और इत्तेहाद इंसान को जिंदा रखते हैं।